हाँ भैया, तो क्या बीमारी थी आपको? सर मेरे को बीमारी थी खांसी, सूखी खांसी। हम्म। फरवरी महीने में हम्म। 2021 को हाँ। मैं आपके पास आया था। हम्म। उससे पहले मैं भीलवाड़ा और चित्तौड़ कम से कम 4 से 5 हज़ार रुपये मैं खर्च कर चुका था जी। खांसी के जी। इलाज में। जी। फिर मैं मम्मी ने मेरे को बोला कि होम्योपैथिक जो हॉस्पिटल में जो है वहाँ जा, तो वहाँ से जो तेरी जो भी कोर्स है वो ले। हम्म। फिर मैं आपके पास आया, आपने मुझे जो दवाएं जो भी लिखी है हम्म। उससे आपने गारंटी ली थी कि भाई 3 दिन के अंदर आपकी खांसी सही हो जाएगी। हम्म। और हकीकत ये है कि 3 दिन में वो खांसी मेरी ठीक हो गई। हम्म। उसके बाद फादर को भी यही प्रॉब्लम थी। हम्म। फादर को भी मैंने वही दवाइयाँ दी जो आपने लिखी, हम्म। वो भी 2 दिन के अंदर ठीक हो गए। हम्म। तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ हम्म। और बहुत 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 धन्यवाद देता हूँ आपको, जो आपने मेरी जो 1 महीने से जो खांसी चल रही थी हम्म। उसको ठीक किया। हाँ, मतलब आप 1 महीने से सूखी खांसी से बहुत परेशान हो बहुत रहे थे। परेशान थे फिर रात जो को। मैंने रात को नींद नहीं आती थी, हम्म। वो आपने मेरे को ठीक कर दी। फिर मैं आप सब दूर दिखा चुके थे, कहीं कुछ लाभ नहीं मिल रहा था आपको। बिल्कुल लाभ नहीं फिर मिला। जो मैंने आपको आयुर्वेदिक दवाएँ दी, उससे आप 3 दिन में खांसी से ठीक हो गए। बिल्कुल सर। जो मेरे द्वारा इलाज किया गया, आप उससे संतुष्ट हैं भैया? बिल्कुल संतुष्ट है सर आप, इसीलिए दोबारा मैं आपके पास आया हूँ। ठीक है, थैंक यू भैया, थैंक यू।